दोस्तों, पैसे निकलवाते वक्त एटीएम में से आने वाली नोट गिनने की आवाज़ों को आप में से अधिकतर लोगों ने तो सुना ही होगा। पर दरअसल एटीएम में से जो नोट गिनने की आवाज़ हमें सुनाई देती है वह नोट गिनने की नहीं होती है, बल्कि एक स्पीकर द्वारा बनाई गई आवाज़ होती है, जिससे हमें ये लगता है कि पैसा आ रहा है। दोस्तों, आपको एटीएम के इस इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।